तोते ने नारियल के पेड़ पर एक बड़ा घोंसला बनाया था। फिर कुछ दिनों बाद उसी में कुछ अंडे दिए। फिर उन अंडों से छोटे बच्चे बाहर आए। अब तोता अपने बच्चों को खूब दाना खिलाता था और खूब नारियल पानी पिलाता था और अपने बच्चों के साथ बहुत खुश रहता था। लेकिन एक दिन एक बड़ा काला सांप पेड़ पर चढ़ रहा था। तोते को अपने बच्चों की चिंता होने लगी। तोता जोर जोर से चिल्लाने लगा और बहुत सारे पक्षी सांप को भगाने में तोते की मदद करने लगे। पक्षियों की तेज आवाज एक बात सुन लेता है और वह तुरंत आसमान से नीचे आता है और सांप पर अपने पंजों से हमला कर देता है। सांप डर कर भाग जाता है।